दोस्तों, क्या आप कोई ऐसा डॉग ढूंढ रहे हो जो आपका हमेशा ख्याल रखे और उसकी ट्रेनिंग भी बहुत कम हो और वह काफी समझदार हो? तो मैं आपको दो ऐसे डॉग ब्रीड्स के बारे में बताऊंगा जिन्हें पालने के बाद आप उसके दीवाने बन जाओगे। नंबर टू पर आता है जर्मन शेफर्ड। दोस्तों, जर्मन शेफर्ड डॉग ब्रीड्स जर्मनी की सबसे ज्यादा पॉपुलर डॉग ब्रीड्स है। इस डॉग ब्रीड्स को पूरी दुनिया में पसंद किया जाता है, तभी तो ये डॉग पूरी दुनिया में पाले जाते हैं। इस डॉग की काबिलियत काफी अनोखी होती है। इन्हें लोग पुलिस डॉग के नाम से भी